इंडियन रेलवे के कुछ ऐसे बेसिक्स रूल्स जो आपको मालूम होने चाहिए। नंबर 1, गाइस आपको ये तो पता है कि आप किसी और की ट्रेन टिकट से ट्रैवल नहीं कर सकते, लेकिन फैमिली को लेकर ये रूल्स अलग है। आप अपने फैमिली के किसी भी मेंबर की टिकट पर ट्रैवल कर सकते हैं, लेकिन आप जिस शख्स की टिकट पर ट्रैवल कर रहे हैं उसके साथ आपका खून का रिश्ता होना चाहिए। जैसे कि आपके मॉम डैड या भाई बहन, हस्बैंड वाइफ या बच्चे के नाम टिकट है तो आप पर ट्रैवल कर सकते हैं, लेकिन इसके लिए आपको स्टेशन पर जाकर टिकट पर नाम चेंज कराना पड़ेगा। नंबर 2, फैमिली के अलावा इंडियन रेलवे किसी भी एजुकेशनल इंस्टीट्यूट के स्टूडेंट्स को भी टिकट ट्रांसफर करने की फैसिलिटी देता है। ऐसे सिचुएशन में इंस्टीट्यूट के हेड को लेटर हैंड पर इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट के साथ लिखित में ट्रेन के डिपार्चर से 48 घंटे पहले अप्लाई करना होता है। नंबर 3, आईआरसीटीसी के ऑथराइज्ड वेंडर्स कभी भी कोई भी फूड आइटम्स एमआरपी से ज्यादा नहीं बेच सकते। अगर कोई ऐसा करता है तो तुरंत 139 पर कंप्लेंट करे, उस वेंडर पर तुरंत एक्शन लिया जाएगा। सो गाइस, आपको ये इन्फॉर्मेशन कैसी लगी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं।